अंकल अंकल मैंने 2 दिनों से कुछ नहीं खाया, मुझे कुछ खाने के लिए देंगे क्या? ठीक है बेटा तुम रुको जरा। चिंटू कुछ खाने के लिए लेके आओ जरा, पापा बुला रही है। अच्छा पापा मैं लेके आ रही हूँ। ये चिंटू रुक, तू किधर जा रही है? ये सब महंगा महंगा चीज क्यों लेके जा रही है? उस भिखारी को खाना देने की कोई जरूरत नहीं है यार, आज कोई भी खाना नसीब नहीं होगा। तुम उसको ऐसे क्यों बोल रही हो? गरीब भी इंसान होती है ना। अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, मैं ही आता हूँ। यार इस घमंडी औरत से शादी करके मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई। ये गरीब को इंसान ही नहीं समझते। ये सब मुझे दो, ये लो बेटा उस बच्ची को जाकर दे दो, ठीक है? गरीब भी इंसान होती है, ये बात मत भूलना। और तुम बच्चे को ये सब सिखा रही हो, तुम कब सुधरोगे? इंसान को इंसान ही नहीं समझते हो तुम। तो दोस्तों इस दुनिया में इंसान इंसान की मदद नहीं करेगा तो कौन करेगा? मैंने सही किया है गलत? वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में बोल के जाना।